الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا صدق الله العظيم. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے باتیں ہو رہی تھی. آج حدیث کی ایک کتاب پڑھ رہا تھا ابن ماجہ. اس کتاب کے اندر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, بڑی پیاری روایت ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم صحابہ سے یہ فرمایا تھا کہ میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد تمہارے پاس لوگ علم حاصل کرنے کے لیے دنیا کے مختلف خطوں سے آئیں گے, دور دراز ممالک سے آئیں گے, دور دراز علاقوں سے آئیں گے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا وَاسْتَوْصُوا بِهِمْ خَيْرًا, یعنی میں تم سے کہتا ہوں کہ تم ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا اور ان کو خوش آمدید کہنا. توجہ دیجئے بھائی, اتنی پیاری حدیث سنا رہا ہوں میں جو حدیث آپ کے لیے ہے کہ آپ دور دراز علاقوں سے آتے ہیں, اپنی دکانیں چھوڑ کر آتے ہیں, اپنی مشغولیات چھوڑ کر آتے ہیں صرف اس لیے کہ قرآن کا علم حاصل کریں. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں کہا تھا صحابہ سے کہ ان سے مرحبا بکم کہنا, مرحبا بکم کا مطلب تمہارے لیے خوش آمدید ہو, تمہارا آنا خیر کا باعث ہو. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا تھا, اس لیے صحابہ جب بھی کوئی علم حاصل کرنے کے لیے ان کے پاس آتا تو ایک جملہ کہتے مرحبا بکم بوصیت النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں وصیت کی تھی کہ ہم تمہارے ساتھ اچھا سلوک کریں, ہم تمہیں خوش آمدید کہیں. تو میں بھی آپ سے یہی کہتا ہوں مرحبا بکم بوصیت النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, کہ آپ علم حاصل کرنے کے لیے آئے, تمہارا آنا مبارک ہو. اللہ تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شاگردوں میں اٹھائے, بہت بڑی فضیلت ہے. اس لیے یہاں بیٹھے ہیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں اس نیت سے بیٹھے کہ ہم قرآن کا علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور ہمارا مقام اللہ کی یہاں کیا ہے. ایک بات یہ ہو گئی. دوسری بات, کل شرک کی بات آئی تھی تو کچھ لوگوں کی چاہت یہ تھی کہ اس کی وضاحت کی جاتی کہ شرک کب ہوتا ہے, کب شرک ہوگا کب شرک نہیں ہوگا. میں بہت آسان لفظوں میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہے مقصود اور ایک ہے ذریعہ. بولو بھائی, ایک ہے مقصود اور ایک ہے ذریعہ. مثال سے سمجھاتا ہوں, ایک ہے شفا اور ایک ہے دوا. بتاؤ اس میں مقصود کون ہے, ذریعہ کون ہے؟ شفا مقصود ہے اور دوا ذریعہ ہے, یا دعا یہ بھی ذریعہ ہے اور مقصود ہے شفا. اسی طرح اولاد کا حاصل ہونا یہ ہے مقصود, اور شادی کرنا یہ ہے ذریعہ, یا دوائی کروانا اولاد کے حاصل کرنے کے لیے یہ ہے ذریعہ, یا کسی کے پاس جا کر دعا کروانا کہ میری اولاد نہیں ہو رہی آپ دعا کیجئے, یہ ہے ذریعہ. تو ایک ہے مقصود ایک ہے ذریعہ. تو اب سمجھیے, اگر کوئی انسان کسی اللہ کے ولی کے پاس جا کر مقصود مانگتا ہے تو وہ مشرک ہو جائے گا.
अकीदा समझ में आ गया क्या भाई? अगर किसी अल्लाह के वली के पास जाकर अगर कोई शख्स मकसूद मांगता है, यानी अल्लाह के वली के पास जाकर ये कहता है आप मुझे औलाद दे दीजिए, तो मुशरिक हो गया। अगर वो ये कहता है आप मुझे शिफा दे दीजिए, वो मुशरिक हो गया। अल्लाह के सिवा कोई नहीं है कि जो किसी को जिंदा कर सके, किसी को मौत दे सके, किसी को शिफा दे सके, किसी को औलाद दे सके। है भाई किसी में ताकत? हजारों बार जिस्म पर लगते हैं तलवारों के या बंदूक की गोलियां लगती है, जिंदा है। अगर तलवारों से कोई मर सकता था या बंदूक की गोली से या जरिए से मर सकता था तो मर जाना चाहिए था, वो नहीं मरा, वो जिंदा है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह के सिवा कोई मौत नहीं दे सकता है। इसी तरह अल्लाह के सिवा कोई जिंदगी नहीं दे सकता है। कुछ लोग यहां बैठकर लोगों को मुशरिक बनाते हैं, यहां बैठकर। कैसे? कि पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह लोगों को जिंदा करते थे, या अकीदा लोगों के दिमाग में ठोसते हैं और ये कहते हैं कि अल्लाह ने उनको ये पावर दिया था जिंदा करने का। हैरत है, सबसे बड़ा अल्लाह का वली नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। अल्लाह ने ये पावर अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नहीं दिया और पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैहि को दिया। इसलिए याद रखिए अल्लाह के सिवा कोई नहीं है जो मकसूद दे सके। हाँ, जरिया आप बंदों से मांग सकते हैं, आप मदद किसी से मांगना चाहे मांग सकते हैं, लेकिन मकसूद अगर अल्लाह के सिवा किसी से मांग रहे तो मुशरिक हो जाएंगे। इसलिए शिर्क की डिटेल मैंने आपको बतला दी। अब जो हमारी गुफ्तगू चल रही थी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की खूबियों के ताल्लुक से, अब तक तीन खूबियां बयान की, मालूम है ना भाई? हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम में कितनी बीमारियां थी ये तो याद है ना भाई? कितनी थी? दो बीमारी, नंबर एक शिर्क और नंबर दो हकीर समझना। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तीन खूबियां अब तक बयान की। पहली खूबी बयान की थी कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कैसा दिल दिया था, बर्दाश्त करने की खूबी कैसे दी थी कि 950 साल तक तबलीग करते रहे, तीन तीन नस्लें गुजर गई, लेकिन उसके बावजूद सिर्फ 100 से कम लोग ईमान में दाखिल हुए। इससे ज्यादा बर्दाश्त की सिफत और क्या हो सकती है? यह पहली खूबी बयान की थी। नंबर दो, इंसानियत का दर्द, यह दूसरी खूबी बयान की थी। और तीसरी खूबी बयान की थी अल्लाह से बंदों को मायूस नहीं किया बल्कि अल्लाह के करीब किया कि अल्लाह माफ कर देगा, आओ अल्लाह की तरफ, आओ अल्लाह की तरफ। और अल्लाह की नेमतों का इस्तेहजार कि अल्लाह ने क्या क्या नेमतें दी है, अल्लाह की उन नेमतों को भूलकर अल्लाह से दूर मत हो जाओ। तीन बातें हुई थी। अब चौथी बात, जो अभी मैंने आयत पढ़ी, अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इतनी मेहनत की, अल्लाह ने वही भेजी। क्या वही भेजी? इन्नहु लयुमिन मिन कौमिक इल्ला मन कद आमन। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा ए नूह, जितने लोग ईमान लाए हैं वो ईमान ला चुके, अब इसके बाद कोई ईमान नहीं लाएगा। ये वही आई तब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए और बद्दुआ की। खूबी समझ में आई छोटी? क्या समझे? इतना परेशान किया उन लोगों ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को, लेकिन बद्दुआ के लिए हाथ नहीं उठाया। इतनी गालियां दी लेकिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बद्दुआ नहीं की। जब वही आई अल्लाह ने कहा ए नूह, ये जितने ईमान ला चुके अब कोई ईमान नहीं लाएगा, तब जाकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए हैं। हमें ये सबक दिया है कि कभी भी आप जिस पर मेहनत कर रहे हैं उससे मायूस मत होइए, आप उसको बुरा भला मत कहिए, आप बद्दुआ मत दे दीजिए। आज हमारा हाल बिल्कुल अजीब है, हम तो अपनी औलाद को भी बद्दुआ दे देते हैं। अरे है ना, ऐसा ही है ना भाई? कि औलाद अगर हमारी बात ना माने, हमने उन पर मेहनत की हो, तो हम तो औलाद को भी नहीं छोड़ते हैं,
औलाद से भी इतने मायूस हो जाते हैं कि औलाद को भी बद्दुआएं दे देते हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम सबक दे रहे हैं कि देखो मेरे तो कोई रिश्तेदार नहीं थे, मेरे बच्चे नहीं थे, मेरी औलाद नहीं थे वो, लेकिन मैंने उनको कभी बद्दुआ नहीं दी। इसलिए कभी भी जिस पर मेहनत कर रहे हो, जिसके पीछे आप अपना वक्त अपनी सलाहियत लगा रहे हो, उससे कभी मायूस होकर बद्दुआ मत देना। ये बहुत बड़ा सबक है। और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सीरत भी यही बताती है कि आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कैसे सख्त हालात में थे। आपको मालूम होगा 3 साल शियाबे अबी तालिब में आप कैद रहे, कैसे सख्त हालात थे उसकी तरफ मैं जाना नहीं चाहता। उसके बाद दूसरे नंबर पर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ताइफ गए हैं, ताइफ वालों ने आप पर पत्थर बरसाए, लेकिन इसके बावजूद आपने उनको बद्दुआ नहीं दी। हालांकि आप बद्दुआ देते तो वो तबाह हो जाते, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें ये मैसेज दिया कि हम इस दुनिया में किसी को तबाह करने की दुआ करने के लिए नहीं आए, हम तो लोगों को आबाद करने की मेहनत के लिए आए हैं। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को हमें समझना चाहिए। और सबसे पहले मैं अपनी औलाद के लिए कहूंगा कि हम अपनी औलाद को बद्दुआएं ना दें। मैंने ऐसे बाप को देखा है कि मायूस होकर बाप ने बद्दुआएं दिए और मेरे सामने कहा कि मेरी बद्दुआएं हैं वो कभी कामयाब नहीं होगा। मैंने कहा ये आपकी औलाद है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद ने उनके साथ क्या नहीं किया था, क्या नहीं किया था, कितनी तकलीफें दी थी, लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को बद्दुआ नहीं दी थी, मायूस नहीं हुए थे। इसलिए अपनी औलाद से कभी मायूस होकर अपनी औलाद को बद्दुआ मत। अब आप कहेंगे फिर बद्दुआ क्यों दी, जब बद्दुआ नहीं देनी थी तो क्यों दी। अब सुनिए इसको, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ इसलिए दी कि जब ये बता दिया गया कि यही लोग ईमान लाएंगे, अब इसके बाद कोई ईमान नहीं लाएगा, तो इसका मतलब ये था कि अब दुनिया में काफिर बढ़ते जाएंगे और काफिर जितने बढ़ेंगे ये जो ईमान वाले हैं इनके ईमान को छीनने की कोशिश करेंगे, अब इनका ईमान खतरे में पड़ जाएगा। तो अच्छे लोगों को बचाने के लिए आपने बद्दुआ की, अपने लिए बद्दुआ नहीं की, जो ईमान ला चुके थे उनके लिए खतरा था कि अब ये लोग जो दूसरे हैं ये इनको बिगाड़ेंगे, तब जाकर बद्दुआ की है। ये भी नबी का कैसा ज़र्फ़ होता है कि अपनी जात के लिए बद्दुआ नहीं कर रहा है, कर रहा है तो अच्छे बंदों के लिए कर रहा है। इसलिए मेरे भाइयों हमें ये सिफत अपने अंदर लाने की जरूरत है कि बार बार अपनी जबान से बुरे कलिमात हम किसी के बारे में न कहें, बद्दुआ या जुमले न कहें। तो चौथी को भी समझ में आ गई। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कहा कि नूह जब ये अब इसके बाद कोई ईमान लाने वाला नहीं है तो अब एक काम करो, अब मेरे अजाब का वक्त आ चुका है, अब मेरा अजाब आने वाला है तकरीबन, तो क्या करो। तो अल्लाह ताला ने कहा नूह कश्ती बनाओ। अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाई। बहुत तारीखी रिवायतें जो आपने पढ़ रखी है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती तैयार कर रहे थे तो वो उनका मजाक भी उड़ाते थे लोग कि नूह ये जो खुश्की है उसमें कश्ती कैसे चलाएगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कोई जवाब नहीं देते, हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपना काम करते रहते। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती तैयार कर दी। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से क्या रखा था, ऐ नूह फूला तन्नू से, तन्नू रोटी पकाने का जो होता है, वहां से जब पानी निकलने लगे तो समझ जाना कि अजाब शुरू हो गया है। उसी वक्त तू हर जोड़े को कश्ती में ले लेना और कश्ती में निकल जाना। जैसे ही उस तन्नूर से पानी निकलने लगा, कुरान कह रहा है वफार तन्नूर, जैसे ही पानी तन्नूर से निकलने लगा हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जानवरों के जोड़ों को कश्ती में लिया, सबको कश्ती में लिया और हजरत नूह अलैहिस्सलाम वहां से सवार हो गए। जब तूफान आया, जमीन के अंदर से पानी निकला, आसमान से बरसा, बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है 6 महीने तक मुसलसल पानी बरसता रहा और जमीन से निकलता रहा। 6 दिन अगर मुसलसल पानी बरसे तो क्या हालत होती है, 6 महीने तक मुसलसल आसमान से पानी बरसता रहा और जमीन से पानी निकलता रहा, कैसा तूफान आया होगा। जब तूफान आया और कश्ती चली तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को देखा
कि वो पानी में डूब रहा है, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा, या बुनैया कम माना वला तकुम माल काफिरीन, ए बेटे आजा कश्ती में सवार हो जा। तो उस बेटे ने क्या कहा, सआवी इला जबली यासिमुनी मिनल मा, अरे मैं तो पहाड़ की चोटी पर चढ़ जाऊंगा, कोई कुछ नहीं कर सकेगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला आसिमल यौम मिन अमरिल्लाहि इल्ला मन रहीम, आज अल्लाह के अज़ाब से अल्लाह के सिवा कोई नहीं बचा सकेगा। वक्त का नबी है, अपने बच्चे के लिए तड़प रहा है, अल्लाह का अज़ाब आया और उसको भी उस अज़ाब ने अपने लपेट में ले लिया और उसको भी मौत के घाट उतार दिया, काफिरों के साथ उसका हश्र हुआ। बहुत बड़ा पैगाम दिया है कुरान मजीद ने, कितना बड़ा पैगाम दिया है, बाप वक्त का नबी है लेकिन बाप का ईमान बेटे के काम नहीं आ सका। बाप दीनदार है तो बाप की दीनदारी को लेकर बेटा ये समझ ले कि मेरा बाप बड़ा दीनदार है तो उसकी दीनदारी मेरे काम आ जाएगी और मैं बख्शा जाऊंगा। अगर तू ईमान वाला नहीं है तो तेरे बाप का ईमान तुझे काम आने वाला नहीं है। जरूरी है कि बाप ईमान वाला हो तो बेटे को ईमान काम आएगा वरना काम नहीं आएगा। एक पैगाम ये दिया। दूसरा पैगाम जो उससे बड़ा है, क्या पैगाम है कि वक्त का नबी है लेकिन औलाद का ये हाल है कि वो काफिर है, मुशरिक है। हमें ये सबक दिया कि जिस तरह गुनाह से बचना जरूरी है इसी तरह बुरों की सोहबत से बचना उससे ज्यादा जरूरी है। औलाद क्यों खराब हुई, घर में तो अच्छा माहौल था, बाप नबी था लेकिन बुरों की सोहबत ने उसको खत्म कर दिया, उसको काफिर बना दिया, उसको मुशरिक बना दिया। आज हमारी जिम्मेदारी है कि मैं घर में दीनदार हूं लेकिन मेरी औलाद कहाँ जा रही है, उसकी उसकी उठक बैठक किसके साथ है, उसकी दोस्ती यारी किसके साथ है। मैं दीनदार हूं लेकिन मेरी औलाद की सोहबत किसके साथ है, वो उसको बिगाड़ देगी। आज औलाद जो बिगड़ रही है उसकी वजह ये है कि बुरों के साथ उनकी उनका उठना बैठना है जिसकी वजह से हमारी औलाद तबाह हो रही है। इसलिए अपनी नजर औलाद पर रखना चाहिए कि मेरी औलाद की दोस्ती किसके साथ है। हजरत मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी दामत बरकातुहुम फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ने जो बनाया है, यानी अल्लाह ने जो मकाम इनायत फरमाया, लोग समझते इसमें मेरा कमाल है, फरमाते थे मेरा कोई कमाल नहीं है, मेरे बाप का कमाल है कि मेरे बाप हजरत शेखुल इस्लाम हजरत मदनी नवरल्लाहु मरकदहू से बैत थे। इसका असर था कि नमाज के बड़े पाबंद थे, अजान होते ही मेरे वालिद मस्जिद में चले जाते थे। मैंने एक जगह सुनाया है कि हजरत मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी दामत बरकातुहुम के वालिद ऐसे नेक थे, ऐसे नेक थे कि उनकी ख्वाहिश थी कि अल्लाह मुझे जुमा की शब यानी जुमा की रात में मौत अता फरमाए। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि जुमा की रात की इशा की नमाज पढ़कर सो गए, फजर की अजान हो रही थी और अल्लाह को प्यारे हो गए। ये अल्लाह के ये वली होते हैं। तो हजरत फरमाते कि मेरे वालिद नमाज के बड़े पाबंद थे, बड़े पाबंद है, तो मेरे वालिद का असर मुझ में आया और मुझ पर ऐसी गहरी नजर रखते थे, खेलने की खुली इजाजत, छूट पूरी होती थी लेकिन निगाह मेरे वालिद की हमेशा मुझ पर रहती थी कि मैं किसके साथ बैठता हो, किसके साथ उठता हो। इसलिए इस वक्त की बड़ी जरूरत है कि मेरा बेटा रात को किसके साथ बैठता है, किसके साथ उठता है, ये हर माँ बाप की जिम्मेदारी है। हजरत शेख ज़करिया नवरल्लाहु मरकदहू लिखते हैं आप बीती के अंदर कि मेरे वालिद मुझ पर ऐसी पकड़ करते थे कि नमाज में जिस लड़के के पास अगर मैं जोहर की नमाज में खड़ा हूं, असर की नमाज में भी उसके पास खड़ा हो गया तो मेरे वालिद पकड़ते थे और कहते थे कि क्या बात है, उसी लड़के के साथ तूने असर की नमाज भी पढ़ी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसके साथ तेरा ताल्लुक हो गया है। तो वालिद इतनी पकड़ करते थे कि बेटा किसके साथ नमाज में खड़ा हो रहा है। हम ये नहीं कहते, ये जमाना ऐसा नहीं है कि बच्चे पर इतनी सख्त पकड़ की जाए, लेकिन जरूरत है कि गहरी नजर रखी जाए कि बेटा कहां जा रहा है, कहां उठ रहा है, कहां बैठ रहा है। औलाद की तरबियत, वरना माँ बाप रोते आ जाके कि यार मेरा बेटा हाथ से निकल गया, जब बुरों की सोहबत में था उस वक्त क्या कर रहा था, तूने देखा ही नहीं कि मेरा बेटा कहां जा रहा है। औलाद की तरबियत शानदार अंदाज से इस वक्त करने की है। नौजवान पूछते हैं औलाद की तरबियत कैसे करें। मैं बंबई गया था, तकरीबन 2-3 महीने हुए, नौजवानों की मजलिस थी,
नौजवानों से मैंने कहा 15 मिनट बात की, मैंने कहा सवालात करो। एक नौजवान शादीशुदा था, उसने खड़े होकर पहला सवाल ये किया, औलाद की तरबियत कैसे करें, औलाद की तरबियत कैसे करें। मैंने उनसे कहा औलाद की तरबियत 3 तरीके से हम कर सकते हैं। कितने तरीके से? 3। 3 तरीके से। पहला तरीका जो मैंने इसीलिए इसको शुरू किया है, अपनी औलाद को टाइम देकर 10 मिनट अपने पास बिठाओ और बिठाकर उनको अच्छे अच्छे किस्से सुनाओ, अच्छे अच्छे किस्से अपने बच्चों को सुनाओ। मैं अपनी बात करता हूं, मैंने अभी रास्ते में कारी साहब को सुनाया कि कल मैंने जो यहां तफसीर की, रात को मैंने अपने बच्चों को बिठाया और मैंने कहा कि सुनो इसको, तो मेरा बच्चा खुद हैरान होकर ये कह रहा है कि 950 साल तक तबलीग करने के बाद 16 भी ईमान में दाखिल नहीं हुए, तो कैसी मेहनत की होगी। हमारे बच्चे के दिल में ये बात आनी चाहिए और ये जज्बा पैदा होना चाहिए कि मैं मुसलसल मेहनत करता रहूंगा, मैं कभी भी पीछे नहीं हटूंगा। तो औलाद की तरबियत के लिए पहला आसान सा रास्ता ये है कि हम अपनी औलाद को लेकर बैठे 10 मिनट तो फारिग करें। भाई 10 मिनट भी नहीं फारिग कर पा रहे, माँ बाप कैसे जालिम हो गए हैं। अरे है कि नहीं 10 मिनट का वक्त लेके बैठते हैं? भाई नहीं बैठते ना हम लोग, लेके बैठो औलाद को, इस तरह लेकर बैठो और औलाद को अपने साथ इस तरह रखो कि औलाद को ये महसूस हो कि मेरा बाप मेरा बड़ा खैर खा है, बड़ा खैर खा है। इस तरह औलाद को अपने साथ रखना चाहिए। और औलाद, मैं बहुत अफसोस करता हूं जब इनाम जलसों में जाता हूं, तो मैं जब इनाम देने के लिए बैठता हूं कोई बच्चा जज़ाकअल्लाह ही नहीं कह रहा है। अरे भाई जज़ाकअल्लाह तो क्या, औलाद को इतना कम सिखा सकते हैं कि कोई आप पर एहसान करे तो जज़ाकअल्लाह कहो, इतना तो हम कह सकते हैं। हमारे बच्चों को हमने इतना भी नहीं सिखाया कि एहसान करने वाले के एहसान को भूलना नहीं चाहिए, तो अल्लाह जिसने हम पर सबसे बड़ा एहसान किया है उसको भूल जाएगा। इसलिए कि हमने नहीं सिखाया कि सबसे बड़ा एहसान अल्लाह का है, उसके बाद माँ बाप का है, तो माँ बाप के एहसान को भुला बैठता है और लड़की भाग जाती है दूसरों के हाथों में। इसलिए कि माँ बाप की कुर्बानियों का एहसास ही नहीं है बच्ची को कि मेरी माँ बाप ने कैसी कैसी कुर्बानियां दे दी, मेरे माँ बाप ने मेरे लिए क्या किया था, और दूसरे के साथ भाग गई। इसलिए भाग गई कि माँ बाप की कुर्बानी का एहसास नहीं दिलाया था हमने। इसलिए अपने बच्चों को बिठा कर अपनी कुर्बानी का भी एहसास दिलाओ, वाकियात सुनाओ अपनी गुर्बत के कि बेटा एक जमाना था कि हम केले के लिए 3 भाई लड़ा करते रहे। तब बच्चों को एहसास होगा कि अल्लाह ने इस वक्त हमारे माँ बाप के जरिए से जो नेमत अता फरमाई है वो कितनी बड़ी नेमत है। कुछ मालूम ही नहीं है बच्चों को कि मेरे माँ बाप ने कितना स्ट्रगल किया, कितनी कुर्बानियां दी, कुछ बताया ही नहीं हमने। जब बताएंगे तब उनके अंदर वो एहसास पैदा होगा, और जिस दिन आप तकलीफ में होंगे आपकी औलाद रोएगी, इसलिए कि उसको एहसास हो जाएगा कि मेरे माँ बाप ने न धूप देखी थी, न बरसात देखी थी, न कड़ाके की ठंडी देखी थी, सब कुछ मेरे लिए किया था। तो जरूरत है कि अपनी औलाद को लेकर बिठाओ। मैं जब स्टेटस देखता हूं अच्छे अच्छे दीनदारों के, उनकी बच्चियां डांस कर रही है, बच्चियां डांस कर रही है, छोटी छोटी 8-10 साल की बच्चियां डांस करती हुई नजर आती है। अल्लाह अकबर, माँ बाप मर गए कि बेटी डांस कर रही है, उसकी तस्वीर ली जा रही है और उसको स्टेटस पर रखा जा रहा है। माँ बाप औलाद की तरबियत से इतने गाफिल हो चुके हैं। अल्लाह के वास्ते अपने बच्चों के लिए हम कातिल न बने, हम कातिल न बने। अपने बच्चों को अपने हाथों से हम कत्ल कर रहे हैं। मैं सच कहता हूं ज्यादा वक्त मत निकालो, 10 मिनट निकालो, कभी किसी नबी का किस्सा सुना दो, कभी अपना किस्सा सुनाओ, कभी अपने वालिद का किस्सा सुनाओ, कभी अपने खानदान का किस्सा सुनाओ, ताकि उन बच्चों के अंदर वो एहसास पैदा हो। यह पहली चीज है। नंबर 2, हर बच्चे को 24 घंटे की दुआएं याद करा दो, जो मैं हर जगह कह रहा हूं। कितनी दुआ है भाई 24 घंटे की? कितनी है? 25 दुआएं। खुद भी याद कर लो, अपने बच्चों को भी याद करा दो। 25 दुआएं हैं 24 घंटे की। बच्चों के अंदर हम तब्दीली महसूस करेंगे कि हमारे बच्चे ऐसे बदल रहे हैं, हम खुद कहेंगे कि हमारे बच्चों के अंदर तब्दीली आ रही है। तो दूसरे नंबर पर क्या करना है भाई? दुआ सिखानी। बोलो, दुआ सिखानी है। ये 2 तरीका। और तीसरा तरीका जो बहुत आसान है, इसमें तो कोई ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, कि बच्चे जो कुछ पढ़कर आते हैं दिन में, उनको लेकर जब आप बैठेंगे किस्से सुनाने के लिए, तो साथ में उनकी भी सुनेंगे।
आप सुनाते हैं तो उनकी भी सुनिए कि आज क्या पढ़ा, आज क्या खाया, आज क्या पढ़ाया गया, तब आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। बिलाड़ के एक बहुत बड़े जिम्मेदार मुझसे कह रहे थे कि मैं कभी अपने बच्चे के बैग को तलाश नहीं करता था, एक दिन मेरा बच्चा मेरे सामने बैग खोला तो उसके अंदर से गीता निकली, उसके अंदर से गीता निकली। मैंने कहा ये बुक कहां से लाया, कहा मेरे दोस्त ने दी है, कहा मेरे दोस्त ने पढ़ने के लिए दी है। बाप को पता नहीं है कि बेटा क्या पढ़ रहा है और बेटे को क्या दिया जा रहा है और आज उसको क्या सिखाया गया है। माँ बाप वक्त निकाल कर अपने बच्चों से पूछे कि आज तुम्हें क्या बताया गया, आज क्या सिखाया गया, तब जाकर आपको पता चलेगा। गुजरात की जो तालीम के बोर्ड है, तालीम बोर्ड स्कूल का जो बोर्ड है, आपको शायद पता होगा कि थर्ड तीसरी जमात की जो गुजराती की बुक थी उसके अंदर आज से तकरीबन 4 या 5 साल पहले, यानी कोरोना से पहले की बात है, कि उस बुक के अंदर एक पार्ट, एक सब्जेक्ट एक बनाया गया था, उसमें ये आया था रोजे से इंफेक्शन होता है, रोजे से इंफेक्शन होता है। बाप ने तो कभी खोल के देखी नहीं थी। गुजरात के आलिम मुफ्ती अहमद साहब देवला, उनके हाथ में वो किताब लगी और उन्होंने इसको पढ़ा, उन्होंने केस किया, तब जाकर बुक में से इसको निकाला गया। हमारे बच्चों के अंदर किस तरीके से क्या चीज दाखिल की जा रही, बिठा कर पूछेंगे नहीं तो कैसे पता चलेगा कि बेटा आज तुझे क्या पढ़ाया है। तो ये तीन काम कर ले हम अपने बच्चों को कामयाब बना सकेंगे, वरना हमारे बच्चे हमारे हाथों से निकल जाएंगे। एक वाकया जो मैंने कभी सुनाया था वहां सिलवासा के अंदर, कि एक सर प्रोफेसर बच्चों को लेकर जा रहे तफरी के लिए, चलो आज घूमने के लिए जाते हैं, बच्चों को शरारत सूझती है, बच्चों को शरारत सूझी। एक किसान, एक खेड़ बेचारा मेहनत कर रहा था, उसकी जूते जमीन के बाहर रखे हुए थे और वो जमीन जोत रहा था, तो एक स्टूडेंट ने ये कहा, एक तालिबे इल्म ने कहा कि सर इसकी जूतियां छुपा दो, बड़ा मजा आएगा, एंजॉय करेंगे। सर बड़ा प्यारा था, तरबियत में बड़ा माहिर था। सर ने कहा बेटा एक और रास्ता बताओ एंजॉय करने का। कहा सर बताइए। तो उस सर ने ये कहा बेटा तुम्हारे जेब में पैसे है? हाँ पैसे है, पैसे निकालो। और सर ने अपने जेब में से भी पैसे निकाले और पैसे निकाल कर उस जो किसान था उसकी जूतियों में रखवा दिए, और रखवाने के बाद एक जगह छुप गए। अब यहां छुप के देखो मंजर, वो किसान मजदूर बेचारा किसी मसले में परेशान था, हैरान था, पैसों के लिए हैरान था। बाहर आया, उसने अपनी जूतियां जब झाड़ी तो देखा कि इसमें से पैसे निकले हैं। इधर उधर देखा, उसको कोई नजर नहीं आया, लेकिन वो यही समझा कि अल्लाह की तरफ से आया है। इतना खुश हुआ, खुश होकर वहां से गया तो उस प्रोफेसर ने उस बच्चे से कहा बेटा बताओ पहला जो आप मुझे कह रहे थे उसमें इंजॉय ज्यादा करते या इसमें इंजॉय ज्यादा करते? बोलो ना भाई, हम भी अपने बच्चों को ऐसा ही सिखा दे रहे कि बेटा किसी की जूती छुपाने में जो मजा नहीं है, उससे ज्यादा मजा किसी को हंसता हुआ देखने में है। जितना किसी हम अपना पेड़ भरते तो क्या कहते हैं हम कि भाई पेड़ भर गया, और किसी का पेड़ भरते तो कहते हैं आज तो मन खुश हो गया, मन खुश हो गया, मन की खुशी बहुत बड़ी खुशी है। तो अपनी औलाद की तरबियत के लिए हमें जरूरी है इस वक्त कि हम अपनी औलाद की तरबियत इस अंदाज से करें। तो ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाकया हमें बता रहा है कि अल्लाह ने जब शिर्क वजूद में आया तो सैलाब भेजा। अजीब बात आपसे कहो, ये जो सैलाब का तस्किरा कुरान मजीद में है, यही तस्किरा हमारे नॉन मुस्लिम भाइयों की जो किताब है मत्स्य कुरान, मत्स्य कुरान के अध्याय नंबर 1 श्लोक नंबर 29 से लेकर 35 तक इसका पूरा तस्किरा है। महाप्रलय इसका जो है टाइटल दिया गया उस किताब के अंदर, महाप्रलय। महाप्रलय कहते हैं पानी के तूफान को, सैलाब को कहते हैं। उनकी किताब के अंदर भी ये तस्किरा है कि जब इस सरजमीन पर शिर्क वजूद में आया तो अल्लाह ने पानी का तूफान भेजा है। इसलिए अल्लाह की कसम खाकर कहता हो कि अगर कोई ये कहता है कि इस इलाके से मुसलमानों को निकाल दिया जाए, अगर उस इलाके में अल्लाह अकबर की आवाज नहीं आएगी तो अल्लाह उस इलाके को तूफान की जद में लाकर खत्म कर देंगे। उत्तराखंड के लोगों ने देख लिया था,
देख लिया था। जिस दिन उन्होंने कहा कि यहां से मुसलमानों को निकाला जाए, अल्लाह ने ऐसा तूफान और ऐसा सैलाब भेजा है कि अल्लाह ने यह साबित कर दिया कि जिस सरजमीन पर मेरा नाम नहीं लिया जाएगा उस सरजमीन को मैं खत्म कर दूंगा। लेकिन आज हालत क्या है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सामने हाथ उठाया, अल्लाह ने शायद सैलाब भेज दिया। हम लोग कह रहे यार इतनी दुआएं मांग रहा हो, अल्लाह अजाब नहीं दे रहा है। कभी देखो तो सही कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हाथ कब उठाए हैं? 950 साल मेहनत करने के बाद उठाए हैं, तब जाकर अल्लाह ने अजाब भेजा। क्या किया? नॉन मुस्लिम भाइयों को अल्लाह की तरफ लाने के लिए क्या मेहनत की? कोई मेहनत नहीं की और कह रहे हो मैं इतने सालों से दुआ मांग रहा हूं, अल्लाह मेरी दुआ ही नहीं कबूल कर रहा, अल्लाह अजाब ही नहीं भेज रहा है। अरे खाने काबा का गिलाफ पकड़ कर भी उम्मत दुआएं मांगती रहेगी, लेकिन जब तक कुरान के उसूल के मुताबिक दावत के काम को नहीं करेगी तब तक अल्लाह का अजाब और अल्लाह के फैसले नहीं आएंगे। ये जरूरत है इस वक्त की कि हम अपने नॉन मुस्लिम भाई के साथ उठते बैठते हैं तो उसको इस्लाम बताएं, उसको इस्लाम की दावत दें। यह हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह तबारक व तआला जो पूरा हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाकया हमने पढ़ा सुना उसके मुताबिक अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। एक दो मसले बता दूं और उसके बाद अपनी बात खत्म करता हूं। एक मसला रोजे का है जो हमेशा आप सुनते हैं, लेकिन ये एक मसला ऐसा है कि जो आपने नहीं सुना होगा। कल एक साहब ने दमन में पूछा कि दाढ़ दुखती है, तो डॉक्टर ने कहा कि यहां इंजेक्शन लगाना पड़ेगा दाढ़ में। तो रोजे की हालत में आप इंजेक्शन लगा सकते हैं दाढ़ में? हां, रोजे की हालत में अगर दाढ़ में इंजेक्शन लगाने की जरूरत पेश आई तो लगा सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि वहां से कोई दवा या कोई पानी वगैरह यह हलक के रास्ते से नीचे न चला। बस इतना ख्याल रखना जरूरी है। बाकी आप इंजेक्शन लगवाना चाहे दाढ़ में या बदन के किसी भी हिस्से में रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवा सकते हैं। इसी तरह खून निकलवाने की जरूरत पेश आए तो रोजे की हालत में खून निकलवा भी सकते हैं टेस्ट करवाने के लिए। ये एक मसला हो गया। दूसरा मसला तरावी के ताल्लुक से सुनिए, ये आमतौर पर पेश आता है। इमाम साहब 2 रकात पर नहीं बैठे, होता है ऐसा कभी कभी। चलिए तो इमाम साहब से मुतालिक मसला, इसलिए अवाम से मुतालिक मसला सुना दू। सजदे तिलावत का मसला कल बताया था। लोग मसला ये पूछते हैं कि 14 सजदे साथ में कर ले तो काफी हो जाएगा? याद रखिए काफी तो हो जाएगा, लेकिन बेहतर ये है कि हर आयत पर सजदा करें। जैसी वो आयत आई हम सजदा कर ले, फौरन सजदा कर ले। बाद में एक साथ करने से बेहतर तरीका यह है कि जैसे ही आपने सजदे की आयत पढ़ी फौरन अल्लाह को प्यार उसी वक्त आएगा। जैसे ही आप आयत सजदा पढ़ेंगे और उसी वक्त आप सजदा करेंगे तो उस वक्त अल्लाह को प्यार आएगा। और सजदे में पढ़ने की जो दुआ है वो भी याद करो। लोग समझते हैं कि सजदे में सुभान रब्बी अल आला पढ़ना है। सजदे में सुभान रब्बी अल आला नहीं है, बल्कि सजद वजही लिल्लजी खलकहु वशक समअहु وبصره بحوله وقوته فتبارك الله احسن الخالقين। ये दुआ बोर्ड पर लगा दिया है, लिख दिया है, तो लोग याद कर लेंगे और लोग सजदों में इसको पढ़ेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो बहुत बड़ी सुन्नत है, बहुत बड़ी दुआ है, इसको हम याद करने वाले बन जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे अकाइद भी दुरुस्त फरमाए और हमारे औलाद की भी अल्लाह ताला बेहतरीन तरबियत फरमाए।